तुम मोहब्बत करो लेकिन वैसी नहीं जिससे ज़ात की तज़लील हो, जो तुम्हें इतना बेसुकून कर दे कि रातों की नींदें उड़ जाएं। मोहब्बत हक है तुम्हारा, मगर किसी और को खुद का इख्तियार मत दो। किसी और से पहले खुद से मोहब्बत करना सीखो, खुद की इज्जत करना सीखो। मोहब्बत तो सुकून का दूसरा नाम है, और जो बेसुकून कर दे वो सजा या गुनाह से कम नहीं। जिस मोहब्बत से तुम्हें जिंदगी से नफरत हो जाए वो कभी तुम्हारे लिए बेहतर नहीं हो सकती। जिस मोहब्बत के लिए तुम इतना पागल हो जाओ कि अल्लाह रब्बुल इज्जत को भूल जाओ, वो मोहब्बत कभी अता नहीं हो सकती। जिस मोहब्बत की जस्तजू तुम्हें खुद से इतना पागल कर दे कि सही या गलत का फर्क ना समझ पाओ, वो मोहब्बत अल्लाह रब्बुल इज्जत की जानिब से कभी नहीं उतरती। और जो मोहब्बत अल्लाह रब्बुल इज्जत की जानिब से ना उतरे, इसकी मंजिल आगाज से ही बदतर होती है। तो फिर लोगों के पीछे भागना बंद करो। सारे सवालात के जवाबात तुम में छुपे हैं। हर मोहब्बत तुमसे वाबस्ता है, और ये तुमसे जीने की उम्मीद छीन लेती है। ये बात सच है कि तुम अपने आप से जुल्म कर रहे हो। ये जिंदगी एक ही बार मिलती है। दूसरों को खोजना बंद करो और एक बार खुद में खुद को तलाश करो, ताकि तुम्हें वो सब मिल सके जो तुम्हें अब तक नहीं मिल सका। ताकि तुम जान सको कि तुम्हारी हकीकत अल्लाह रब्बुल इज्जत के सिवा कुछ नहीं। और इस हकीकत को जहन में बिठा लो कि तुम उसके हो और उसकी तरफ ही जाना है। और याद रखो कि मोहब्बत कभी ज़ात की तज़लील नहीं करती। कभी तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ऐबों को यूं छुपा लेता है कि कोई और तो क्या, तुम खुद भी इन्हें देख नहीं पाते। इसको कहते हैं मोहब्बत, किसी की खूबियों और खामियों की परवाह किए बगैर इसके लिए खुद को कुर्बान करना, इसके लिए खैर मांगना। और सब मोहब्बतों से बेहतरीन मोहब्बत तुम्हारे रब की है, जिसकी सबसे बड़ी सिफत ये है कि उसने तुम्हें अशरफुल मखलूकात जैसा बुलंद रुतबा अता फरमाया और अपनी बेहतरीन उम्मत होने का खिताब दिया। यकीन रखो सिर्फ अल्लाह पर और उसकी मोहब्बत में खो जाओ, बेशक तुम कभी भी बेसुकून नहीं होगे।